तो हेलो फ्रेंड्स, आप लोग के बीच फिर एक न्यू वीडियो लेके आया। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखना, क्योंकि फिर इस तरह का न्यू वीडियो देखने के लिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो में जो देखने को मिल रहा है इसका नाम आप लोग को पता तो ज़रूर कमेंट करके बता देना, क्योंकि अरे दोस्तों, इसका नाम मुझको भी ठीक ठाक से पता नहीं है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।